Hello everybody, today in this video I will be solving some questions from exercise 2.4 linear equations in one variable class 8 maths. So let's start our first maths. In this question they have said Amina thinks of a number and subtract 5 by 2 from it. She multiply the results by 8. The result now obtained is 3 times the number she thought of. What is the number? So jaise ki aap question mein dekh sakte ho, Amina ek number sochti hai and from that number she subtract 5 by 2. सो स्टार्टिंग में हम लोग क्या करेंगे, विल एज्यूम द नंबर शी थॉट ऑफ इज एक्स. लेट अमीना थिंक्स द नंबर इज इक्वल टू एक्स. सो हम लोग सोचेंगे अमीना उस नंबर को एक्स, विल एज्यूम दैट नंबर इज एक्स. ओके, नाउ इन द क्वेश्चन दे सेड She thinks of a number and subtract 5 by 2 from it. Okay, so according to question, x से अगर हम लोग 5 by 2 subtract करते हैं and multiply the result by 8, means whatever results, whatever number she subtract, and that number, with that number we multiply 8, and the result now obtained is 3 times the same number. It means that उसका जो total result आएगा, that will be 3 times the number she thinks of. Amina ने number x सोचा था, so 3 times of x. सो दिस इज द अल्टीमेट इक्वेशन वी नीड टू फॉर्म. अगर जब से ये इक्वेशन बन जाएगा बाद में हम लोग आराम से एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं. सो लेट्स सी इट अगेन हाउ वी हैव डन इट. अमीना एक नंबर जो सोचती है, सपोज एक्स नंबर सोचती है, वो नंबर का वैल्यू एक्स. एंड अगर आप क्वेश्चन पढ़ते हो, एक्स से पहले 5 by 2 सब्ट्रैक्ट करता है, सो एक्स माइनस 5 by 2, और उसी रिजल्ट को जब 8 से मल्टीप्लाई करते हैं, मीन्स इस रिजल्ट को जब 8 से मल्टीप्लाई करते हैं, द अल्टीमेट रिजल्ट शी गेट 3 टाइम्स ऑफ द सेम नंबर. सो दैट इज इक्वल टू 3 टाइम्स ऑफ द नंबर, मीन्स एक्स नंबर ऑफ एक्स. ऑल राइट, अभी हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे. एक्स के नीचे कुछ नहीं मीन्स 1, 2 एंड 1 एलसीएम इज 2. नाउ हेयर 1 इंटू 2 इज 2, 2 इंटू एक्स इज 2x, माइनस 2 1 टाइम्स, 1 इंटू 5 इज 5, इंटू 8 इज इक्वल टू 3 टाइम्स ऑफ एक्स मीन्स 3x. नाउ 2 हाउ मेनी टाइम्स, 4 टाइम. सो अल्टीमेटली व्हाट वी कैन राइट, वी कैन राइट 2x माइनस 5 इंटू 4 इज इक्वल टू 3x. ऑल राइट, नाउ व्हाट वी कैन डू, 4 into 2x which is 8x minus 5 into 4 which is 20 is equal to 3x. So ultimately 8x is a variable term, 2x is a variable term, because both the terms contain x. हम लोग variable को left side में लेके आ जाएंगे like earlier में. So 8x minus 3x plus become minus, इधर minus 20 is a constant term, उसको right side में लेके आएंगे will become plus 20. So ultimately we get 8x minus 3x is 5x, 5x is equal to 20. अगर हमको x का वैल्यू निकालना होता है तो व्हाट विल डू, आई विल डिवाइड 5 एज ए डिनोमिनेटर. 5 हाउ मेनी टाइम्स, 5 4 टाइम्स इज 20. सो अल्टीमेटली व्हाट वी गॉट, सो अल्टीमेटली वी गेट द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू 4. इट मीन्स दैट अमीना जो नंबर सोचता है दैट इज 4. देयरफॉर अमीना थिंक्स द नंबर इज इक्वल टू 4. अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका टेस्ट करेंगे, मीन्स वट एवर रिजल्ट वी गॉट वेदर इट इज़ करेक्ट और रॉन्ग. सो टेस्ट कैसे करेंगे, लेट्स सी, वी डू द टेस्ट नाउ. अमीना थिंक्स ऑफ ए नंबर एंड सब्ट्रैक्ट 5 by 2 फ्रॉम इट. इट मीन्स दैट उसने नंबर जो सोचा 4, सो 4 से हमने 5 by 2 को सब्ट्रैक्ट करेंगे एंड वी विल मल्टीप्लाई द रिजल्ट्स बाय 8. ओके, सो वी विल टेक द एलसीएम 2, नीचे कुछ नहीं मीन्स 1, सो 2 वन्स आर 2 and 2 4s are 8. 8 minus here 2 1s are 2, 1 5s are 5, whole into 8. Now 2 4 times 8 and here 8 minus 5 is 3 into 4, that is 12. This is our left hand side. So result kya aana chahiye, it should be 3 times of the same number. So right hand side mein kya tha hamara, 3 times of x, 3 times of x, it means that 3 into 4 which is nothing but 12. So ultimately we can say that the number is ultimately matching because left side and right side are matching. So our answer is correct. Let's start solving question number 2. A positive number is 5 times another number. If 21 is added to both the numbers, then one of the numbers becomes twice the another new number, twice the other new number. What are these numbers? It means that we need to find out the numbers. Alright. So
लेट मी रीड द क्वेश्चंस अगेन. जैसे कि बोला एक पॉजिटिव नंबर इज 5 टाइम्स द अदर नंबर अनदर नंबर. तो हम लोग पहले अनदर नंबर को हम लोग x पकड़ लेते हैं. सॉल्यूशन, लेट अनदर नंबर इज इक्वल टू x. देयरफॉर डेफिनेटली पॉजिटिव नंबर विल बी 5 टाइम्स ऑफ x. इट मीन्स दैट 5x. हम लोग क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं. ए पॉजिटिव नंबर इज 5 टाइम्स अनदर नंबर. सो अनदर नंबर अगर x होता है तो पॉजिटिव नंबर बन जाएगा 5 टाइम्स ऑफ x. इफ 21 इज एडेड टू बोथ द नंबर देन वन ऑफ द न्यू नंबर बिकम्स ट्वाइस द अदर न्यू नंबर. मतलब x के साथ भी हम लोग 21 ऐड करेंगे और 5x के साथ भी हम लोग 21 ऐड करेंगे. सो जैसे कि दिस इज 5x मीन्स 5 टाइम्स ऑफ x. सो दिस इज अ बिग नंबर. सो विल राइट दैट 5x को हम लोग बिग नंबर को एक साइड में रखते हैं और स्मॉल नंबर को दूसरे साइड में रखते हैं. एंड दैट्स इट. अगर दोनों नंबर के साथ अगर हम लोग 21 ऐड करते हैं सो 5x प्लस 21 एंड दिस इज x प्लस 21. व्हाट हैपेंस? वन नंबर बिकम्स ट्वाइस द अदर नंबर. सो डेफिनेटली इट्स अ बिग नंबर. ये स्मॉल नंबर का ही डबल होगा. सो वी कैन राइट 2 टाइम्स ऑफ दिस वन. अगर आपको ये वाला पार्ट क्लियर है यू कैन सॉल्व द मैथ्स वेरी इजीली. एंड दिस इज द अल्टीमेट इंपॉर्टेंट इक्वेशन थ्रू विच वी कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ x. नाउ लेट्स सी 5x प्लस 21 वी कैन राइट 2 इंटू x इज 2x प्लस 2 इंटू 21 इज 42. सो वट वी कैन डू हियर 5x इज अ वेरिएबल टर्म 2x इज अ वेरिएबल टर्म. हम लोग वेरिएबल वाला टर्म को लेफ्ट में लेंगे और राइट में कॉन्स्टेंट वाला टर्म को रखेंगे. सो अल्टीमेटली वी गेट 5x माइनस 2x विच इज 3x एंड 42 माइनस 21 विच इज 21. सो वी गेट द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू 21 डिवाइड्स 3 विच इज 7. सो अल्टीमेटली वी गेट द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू 7. सो अल्टीमेटली दिस x इज नथिंग बट अनदर नंबर. सो वी कैन से हियर अनदर नंबर का जो वैल्यू निकलता है हमारा अनदर नंबर का जो वैल्यू है दैट इज 7. और पॉजिटिव नंबर क्या बन जाएगा? पॉजिटिव नंबर वी कैन से 5 टाइम्स ऑफ x मीन्स 5 टाइम्स ऑफ 7 विच इज 35. सो दिस आर द टू नंबर्स. अल्टीमेटली वी कैन से दिस इज द टू नंबर्स. वन नंबर इज 7 अनदर नंबर इज 35. सो दिस इज अवर सॉल्यूशन. अभी हम लोग क्या करेंगे? इसको टेस्ट करेंगे. हाउ टू डू द टेस्ट? लेट्स सी हाउ विल यू डू द टेस्ट. दे सेड ए पॉजिटिव नंबर इज 5 टाइम्स अनदर नंबर. सो अनदर नंबर अगर 7 होता है उसको अगर 5 से मल्टीप्लाई करते हैं वी गेट 35. सो अनदर नंबर इज 7 एज यू अज्यूम्ड एंड द पॉजिटिव नंबर वी गॉट 5 टाइम्स ऑफ 7 दैट इज 35. नाउ इंटरेस्टिंग थिंग इज दैट इस पॉजिटिव नंबर को अगर हम लोग 21 ऐड करते हैं व्हाट वी गेट? 35 प्लस 21 विच इज 56. सो 56 यहाँ पे जो निकलता है और अगर हम लोग 7 के साथ अगर हम लोग 21 ऐड करते हैं वी गेट 28. सो द इंटरेस्टिंग थिंग इज वी गेट दैट ये जो 56 होता है दिस 56 ये 28 का 2 टाइम्स होता है. ऑलराइट, सो वी कैन राइट 56 इज ए 2 टाइम्स ऑफ 28 विच मैचेस विद आवर क्वेश्चन. सो दिस इज द सॉल्यूशन. वी कैन से अल्टीमेटली दिस इज करेक्ट. नाउ विल सॉल्व क्वेश्चन नंबर 3. सम ऑफ द डिजिट्स ऑफ ए 2 डिजिट नंबर इज 9 एंड व्हेन वी इंटरचेंज द डिजिट्स इट हैज बीन फाउंड दैट द रिजल्टिंग नंबर न्यू नंबर इज ग्रेटर देन द ओरिजिनल नंबर बाई 27. वॉट इज द 2 डिजिट नंबर? सो दिस इज लिटिल डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चंस. वी नीड टू मेक द सॉल्यूशंस इन अ लिटिल इजी वे. ऑलराइट, कर लेंगे हम लोग. लेट्स सी सम ऑफ द डिजिट्स ऑफ ए 2 डिजिट नंबर इज 9. ओके, सो वी डू नॉट नो व्हाट आर द डिफरेंट डिजिट्स. सो हम लोग क्या करेंगे? लेट अस अज्यूम द टेंथ डिजिट को हम लोग x पकड़ लेते हैं. 10 डिजिट इक्वल टू x. ऑलराइट, देयरफॉर ये जो यूनिट डिजिट होगा दिस यूनिट डिजिट विल बिकम 9 माइनस x. यू मस्ट बी कन्फ्यूज्ड लाइक वाई इट इज 9 माइनस x. यू कैन सी हियर दिस इज द टू डिफरेंट डिजिट. वन डिजिट इज x, अनदर डिजिट इज 9 माइनस x. अगर ये दोनों को डिजिट को अगर हम लोग ऐड करते x प्लस 9 माइनस x
उस दोनों डिजिट का सम क्या होना चाहिए, 9 आना चाहिए। सो वी कैन सी एक्स प्लस 9 माइनस एक्स, मीन्स एक्स एक्स कैंसिल कर सकते, वी गेट द रिजल्ट इज 9। सो दैट इज़ वाई अगर हम लोग टेंथ डिजिट को एक्स पकड़ेंगे तो दूसरा डिजिट बिकम 9 माइनस एक्स। नाउ व्हाट इज़ द नंबर, देयरफोर द नंबर वी कैन राइट इज इक्वल टू, टेंथ डिजिट में क्या था, यूनिट डिजिट पहले लिख लेते, 9 माइनस एक्स प्लस 10 डिजिट, मीन्स 10 डिजिट में क्या है एक्स, सो 10 टाइम्स ऑफ एक्स। ऑलराइट, सो दिस इज़ द नंबर, इट मीन्स दैट वी कैन राइट 9 माइनस एक्स प्लस 10x, एंड दिस इज आवर ओरिजिनल टू डिजिट नंबर। ऑलराइट, सो दिस आर ओरिजिनल टू डिजिट नंबर। जैसे कि हम लोगों ने यूनिट टेंथ डिजिट को x पकड़ा, यूनिट डिजिट को 9 माइनस एक्स पकड़ा, सो द डिजिट बिकम यूनिट डिजिट प्लस टेंथ डिजिट। इसको हम लोग 10x प्लस 9 माइनस एक्स ऑल्सो लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। नाउ लेट्स रीड द क्वेश्चन अगेन, व्हेन वी इंटरचेंज द डिजिट्स, इट मतलब हम लोग डिजिट को इंटरचेंज करेंगे। जैसे कि कोई डिजिट हम लोगों ने 59 सोचा, अगर इंटरचेंज करते हैं इट बिकम्स 95। सो इन दिस वे लेट्स सी हाउ वी कैन डू, आफ्टर इंटरचेंजिंग द डिजिट्स, न्यू डिजिट क्या बनेगा हमारा, न्यू डिजिट बिकम्स, लेट्स सी व्हाट द न्यू डिजिट बिकम्स। जैसे कि यहाँ पे टेंथ डिजिट था आपका एक्स और यूनिट डिजिट में था 9 माइनस एक्स, अगर इंटरचेंज करते हैं तो 9 माइनस एक्स बन जाएगा आपका टेंथ डिजिट, मीन्स मतलब 9 माइनस एक्स के साथ हमको 10 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो वी कैन राइट 10 इंटू 9 माइनस एक्स, और एक्स था आपका टेंथ डिजिट में, ये बन जाएगा यूनिट डिजिट, सो वी राइट ओनली एक्स। ठीक है, सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। नाउ व्हाट विल डू, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दे से इट इज़ बीन फाउंड द रिजल्टिंग न्यू नंबर इज ग्रेटर देन द ओरिजिनल नंबर बाय 27। तो हमारा जो रिजल्टिंग न्यू नंबर है, दिस इज़ आवर न्यू नंबर, उसको पहले हम लोग लिखेंगे 10 टाइम्स ऑफ 9 माइनस एक्स प्लस एक्स, मतलब इंटरचेंज करने के बाद जो नंबर मिलता है दैट इज इक्वल टू, वो ओरिजिनल नंबर से 27 ज़्यादा होता है। तो ओरिजिनल नंबर हमारा क्या था, लेट्स सी व्हाट इज ओरिजिनल नंबर, दिस इज आवर ओरिजिनल नंबर, उससे 27 ज़्यादा होता है, मतलब 27 प्लस ओरिजिनल नंबर वी कैन राइट 27 प्लस 9 माइनस एक्स प्लस 10x। और ऐसे हम लोग इसके ऐसे भी लिख सकते हैं 9 माइनस एक्स प्लस 10x प्लस 27 भी हम लोग लिख सकते हैं। सो दिस इज द अल्टीमेट इक्वेशन वी नीड टू फॉर्म, इफ नीडेड आप लोग उसको एक बॉक्स के अंदर भी डाल सकते हो। वाई एम हाईलाइटिंग दिस, बिकॉज दिस इज अल्टीमेट इक्वेशन वी नीड टू फॉर्म। जब ये इक्वेशन फॉर्म हो जाते हैं हम लोग इससे अगला जो काम होता है एक्स का वैल्यू निकालना, और एक्स का वैल्यू निकालना ही द मेन स्ट्रेटेजी ऑफ दिस मैथ्स। ऑलराइट, सो व्हाट विल डू हियर, वी कैन राइट 10 इंटू 9 इज 90 माइनस 10 इंटू एक्स इज 10x प्लस एक्स इज इक्वल टू राइट साइड 27 प्लस 9 माइनस एक्स, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आएगा, प्लस 10x। सो सब x वाला टर्म पहले हम लोग काउंट कर लेते हैं। सो माइनस 10x प्लस एक्स विच इज माइनस 9x, ठीक है, प्लस 90, और राइट साइड में भी हम लोग वी कैन एट द कॉन्स्टेंट नंबर 27 प्लस 9 विच इज 36 एंड 10x माइनस एक्स विच इज प्लस 9x। नाउ व्हाट विल डू, यू कैन सी दिस इज अ वेरिएबल टर्म, बोथ द वेरिएबल टर्म विल कीप इन द लेफ्ट साइड, सो वी कैन राइट माइनस 9x, ये प्लस बिकम माइनस इज इक्वल टू 36, ये कॉन्स्टेंट है, राइट साइड में लेके आ जाएंगे माइनस 90। ऑल राइट, सो वट वी कैन डू हियर, माइनस 9x माइनस 9x विच इज माइनस ऑफ 18x, सो माइनस 10x 36 माइनस 90 विल गेट प्लस माइनस माइनस वी गेट द वैल्यू इज 54। सो वट वी कैन डू हियर, माइनस माइनस वी कैन कैंसिल, x बिकम्स 54, दिस 18 विल कम एज अ डिवाइड, 18 हाउ मेनी टाइम्स, 3 टाइम्स, देयरफॉर अल्टीमेटली वी गेट द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू 3। सो वंस वी गेट द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू 3 वी कैन फाइंड आउट द नंबर, बिकॉज इस x का वैल्यू हम लोग इसी इक्वेशन में पुट करेंगे, विल गेट द वैल्यू ऑफ द एक्चुअल नंबर। सो वी कैन राइट देयरफॉर द नंबर इज इक्वल टू 9 माइनस
एक्स के जगह में हम लोग 3 प्लेस करेंगे प्लस 10 इंटू फिर से एक्स के जगह में हम लोग 3 प्लेस करेंगे सो वी गेट 9 माइनस 3 6 प्लस 10 इंटू 3 इज 30 सो 36 इज द रिजल्ट वी गेट अल्टीमेट सॉल्यूशन इज एक्स इक्वल टू 36 नाउ व्हाट विल डू विल टेस्ट वेदर आवर सॉल्यूशन इज करेक्ट और नॉट We got the result as 36. Now let's read the question. The question they said sum of the digits should be 9. So 36 ko agar hum log break karte hai, it means that 36 ka what are the digits 3 and 6. So 3 plus 6 is equal to 9. So one part we got it's correct. When we interchange the digits, 36 ko agar interchange karte we get 63. We found that the resulting new number is greater than original number by 27. So 63 is the new number. Aur hamara original number jo kya tha 36. सो 36 के साथ बोला 27 ऐड करने से जो निकलता है दैट शुड बी इक्वल टू 63 सो 36 प्लस 27 दैट इज ऑल्सो 63 सो अल्टीमेटली आवर सॉल्यूशन इज एब्सोल्युटली करेक्ट नाउ लेट्स स्टार्ट सॉल्विंग क्वेश्चन नंबर 4 वन ऑफ द डिजिट्स ऑफ ए टू डिजिट नंबर इज 3 टाइम्स द अदर डिजिट इफ यू इंटरचेंज द डिजिट्स ऑफ दिस टू डिजिट नंबर एंड एट द रिजल्टिंग नंबर To the original number, you get 88. What is the original number? So this question is a little complicated. Let's read it again. They said one of the two digits of a two-digit number is 3 times the other digit. Means there is a two-digit number in which one digit is 3 times of other digit. So let's start the solution. It means that we can say, if we assume, let one's digit is equal to x and 10's digit will be equal to 10x. So let's do the solution. So if we assume let 1's digit is equal to x, then 10's digit will be what the 10 digit will be? 10's digit will be the set in the question one of the two digit of a two digit number is 3 times the other. It will be 3 times of x. Alright, हम लोग इसको ऐसे भी कर सकते हैं अगर 10th digit को x पकड़ेंगे तो 1's digit will become 3x. Means 1 digit is 3 times of other digit. Alright, so what will be the number? So the number will become 1 digit is what? X. We can write x or we can write 1 into x and 10th digit is 3x. So we will write 10 into 3x. So this is the number. Now the question they said if you interchange the digits. So after interchanging, we'll write after interchanging, what will the number? The number will become here. You see the tens digit is 3x and unit digit is x. So yahan pe unit digit pe aapka 3x aa jayega aur tens digit pe aapka x aa jayega. So we can write 1 into 3x means this 3x is the unit digit and x is the 10th digit so we'll write plus 10 into x so this is the number after interchanging abhi hum log question ka fir se padhte hain we find it that if you interchange the digits of this two digit number and add the resulting number and add the resulting to the original number you get 88 it means according to question if you interchange the digits two digit number and add the resulting number to the original number you get 88 इट मीन्स दैट दिस इज़ द ओरिजिनल नंबर उसके साथ हम लोग इंटरचेंज करके जो नंबर मिलेगा उसको अगर हम लोग ऐड कर देते वी गेट 88 सो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन द ओरिजिनल नंबर इज एक्स प्लस 10 इंटू 3x वी कैन राइट एक्स प्लस 10 इंटू 3x और इंटरचेंजिंग नंबर इज दिस वन दैट इज 3x इंटू 1 3x प्लस 10x 10 इंटू एक्स मीन्स वी कैन राइट 10x ऑलराइट वी कैन राइट हियर इंटू फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग वी कैन राइट हियर इंटू फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे इंटू लिख लेते हैं सो इट सीम्स दैट नॉट 10.3 10 इंटू 3x सो आफ्टर वी एड ओरिजिनल नंबर एंड इट्स इंटरचेंजिंग नंबर वी गेट द वैल्यू एज 88 सो यहाँ पे हम लोग 88 बिठा देंगे आई विल स्टार्ट डूइंग द सॉल्यूशन एंड दिस इज आवर मेन इक्वेशन ये मेन इक्वेशन को हम लोग बॉक्स में डाल देते हैं सो दैट वी कैन रिमेंबर द मैथ्स वेरी इजिली दिस इज द अल्टीमेट थिंग्स वी नीड टू फाइंड यहाँ से हम लोग को x का वैल्यू निकालना है x का वैल्यू निकालने के बाद वी कैन फाइंड आउट द ओरिजिनल नंबर सो x प्लस
10 into 3 means 30x plus 3x plus 10 into x means 10x is equal to 88. Alright, now let me add all the numbers. There it is, x means 1x, so x plus 3x 4x plus 10x 14x plus 30x is 44x is equal to, we can write 88. So ultimately what we get, x is equal to 88 divided by 44, so that is 2. It means that the value of x we got here as 2. So once we get the value of x, we can find out the number. Therefore, the number or original number we can write, any one we can write, the number is equal to 1 into x. It means that x plus 10 into 3x means 30x. Usko hum log likhenge x ke jagah mein 2 plus 30 into 2. So we can write 2 plus 30 into 2 means 60. 60 plus 2 means 62. Alright, so this is the actual number, like the number which we need to find. So that is our solution. Ultimately, we can write it is solved. Now what we'll do? We will test whether our result is correct or not. When we do the test, we see that this original number 62 hai, in the question they said, uske saath agar hum uska interchange karke jo number milta hai, that is 62 ke saath 26 agar add karte hai, we find it 88. Tab in dono ko add karte hai, we see 60 plus 20 is 80 and 2 plus 6 is 8. So ultimately our solution is correct. In the question also they said the actual number plus its interchanging number, we should get 88. Now this is the ultimate answer. Now this question, let me tell you, yeah, this question ka do answer aa sakta hai. The result may be 62 or it may be 26 also. How 62 or 26? Because in the question they said one of the two digit of a two digit number is three times of other. So 62 means, if we find the result as 62, it means that 6 is 3 times of 2, 2 into 3. Alright? And if we get it 26, that is also 6 is 3 times of 2. Abhi 26 aapka answer kaise aayega? When you assume the tens digit agar hum log x pakdenge aur unit digit ko agar hum log, I mean 3x pakdenge, then ultimately we'll find the value is coming 26. So we can write the answer as 62 or 26. Both the answers are correct. In this question number 5, they said Shobha's mother's present age is 6 times Shobha's present age. So definitely mother is elder, so her age will be more only. Shobha's age 5 years from now will be 1/3 of its mother's present age. What are their present age? So this math is again age related math. So let's do the solution of this math. They said Shobha's mother's present age is 6 times of Shobha's present age. So hum log kya kar sakte? Shobha's present age, suppose x. Same is, suppose Shobha's present age is x. So what will be his mother's present age? So Shobha's mother's present age will be, they said 6 times. So 6 times of x. It means that 6x. Now Shobha's age 5 years ago, 5 years from now. So it will be plus Shobha's age 5 years from now will be 1/3 of his mother's present age. Now according to question, what they said, Shobha's age 5 years from now, it means that x plus 5, if it would be ago then minus 5, from now means plus 5, will be 1/3 of his mother's present age. That is equal to, mother's present age is what, 6x. So 1/3 of 6x. So this is the ultimate things we need to form, which is the most important part of this mess. Then we'll find out the value of x. Let me repeat again. Jaise ki bola, Shobha ka jo age hai, 5 years from now will be 1/3 of his mother's present age. So Shobha ka age 5 years from now is x plus 5 and mother's ka present age is 6x, so 1/3 of 6x. What we can do here, we can write x plus 5 is equal to, we can cancel 2 times, so 22x is 2x. So ultimately we can write x minus 2x, isko idhar pe laate to minus it become, is equal to, is 5 ko idhar pe laate, minus 5. Alright, means variable one side, constant one side.
x माइनस टू एक्स इज माइनस एक्स इज इक्वल टू माइनस फाइव, माइनस माइनस कैंसिल करते तो वी गेट द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू फाइव. सो अल्टीमेटली व्हाट वी गॉट, शुभोस प्रेजेंट एज इज 5 years, शुभोस प्रेजेंट एज इज इक्वल टू 5 years and Shobo's mother's present age will become, mother's present age will become 6x, means 6 into 5 which is 30 years. Alright, तो मिल गया शुभ और शुभ का mother's का present age. अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका test करेंगे whether the maths is correct or not. So as we seen that Shubha's mother's age is 30 years and that should be 5, that should be 6 times of Shubha's age. It means that Shubha's age current age is 5 and its 6 times ban jata hai 30 years. So that is first part is correct. Again they said 5 years from now Shubha's age will be 1/3 of his mother's age. So Shubha's ka agar current age 5 saal hota hai, 5 saal baad Shubha's ka age ho jata hai aapka 10 saal and this 10 is should be 1/3 of 30. 1/3 of 30 means 30 का 1/3 होना चाहिए. सो 1/3 ऑफ 30 इज व्हाट एग्जैक्टली 3, 10 टाइम्स. सो अल्टीमेटली वी कैन से आवर सॉल्यूशन इज एब्सोल्युटली करेक्ट. लेट्स स्टार्ट सॉल्विंग क्वेश्चन नंबर 6. इन दिस क्वेश्चन दे सेड देयर इज अ नैरो रेक्टेंगुलर प्लॉट रिजर्व्ड फॉर स्कूल इन माहुली विलेज. इट मीन्स दैट माहुली विलेज में एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है जिस प्लॉट में स्कूल बनाया जाएगा. द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द प्लॉट आर इन द रेशियो 11:4. एट द रेट ऑफ रुपीज 100 मीटर इट विल कॉस्ट द विलेज पंचायत रुपीज 75,000 टू फेंस द प्लॉट. व्हाट आर द डायमेंशंस ऑफ द प्लॉट. जैसे कि आपको क्वेश्चंस में ये बिल्कुल पता चलता है कि यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है माहुली विलेज में जो प्लॉट स्कूल बनाने के लिए रखा गया है. इसके चारों तरफ में एक फेंस लगाया गया है जिस फेंस लगाने के लिए गाँव पंचायत को ही नीड्स टू एक्सपेंस 75,000. ओके, अभी फेंस का जो पेरीमीटर है हर फॉर एवरी 1 मीटर ही एक्सपेंस रुपीज़ 100. हम लोग को क्या निकालना है, वी नीड टू फाइंड आउट द डायमेंशन, मीन्स उस प्लॉट का आई मीन उस फेंसिंग का लेंथ भी निकालना है और ब्रेथ भी निकालना है. सो दैट इज अ क्वेश्चन. नाउ लेट्स गो फॉर सोल्यूशन. एज द सेड इट्स अ रेक्टेंगुलर प्लॉट सो वी कैन ड्रॉ ए प्लॉट हेयर फॉर अंडरस्टैंडिंग. This is our rectangular plot. All right? जिसका dimension है 11:4. Means मतलब इधर पर अगर 11 यूनिट होगा इधर पर 4 यूनिट होगा. लेंथ बड़ा है इसलिए 11, ब्रेथ छोटा है इसलिए 4. एंड द सेट इसका चारों तरफ जो फेंस लगाया गया है, इस प्लॉट के चारों तरफ बाउंड्री में जो फेंस लगाया गया है उसके लिए जो खर्चा आता है दैट इज़ रुपीज़ 75,000 एंड फॉर एवरी मीटर दिस फेंसिंग इट रिक्वेयर रुपीज़ 100. So what we can do here, from here what will start, let length of the plot is equal to 11:4, we'll write 11x. So definitely breadth will be equal to 4x. So this is our main part, length and breadth. Hum logon ne yahan pe likh liya. What we need to do, what is the parameter? अल्टीमेटली वी नीड टू फाइंड आउट द पैरीमीटर. सो पैरीमीटर पहले यहाँ से निकाल लेते, इसका पैरीमीटर कितना होगा. जैसे कि रुपीज़ 75,000 लगता है पूरा चारों तरफ का फेंसिंग लगाने के लिए एंड फॉर एवरी 1 मीटर इट कॉस्ट 75,000. तो यहाँ से हम लोग को पैरीमीटर मालूम पड़ जाता है. पैरीमीटर मीन्स टोटल लगता है आपका 75,000 एंड पर मीटर रुपीज़ 100. इट मीन्स 00 कैंसिल, 00 कैंसिल मीन्स 750 इज अ पैरामीटर ऑफ द प्लॉट. आसानी से अगर आपको इसको समझना है सो वी कैन सी यहाँ का जो टोटल जो लेंथ है इसका बाउंड्री का दैट इज़ 750. मतलब इस 750 मीटर जो बाउंड्री है, इस 750 मीटर को अगर हर एक मीटर को अगर हम लोग 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, इट मीन्स दैट इफ वी मल्टीप्लाई 750 मीटर इंटू पर मीटर 100, अल्टीमेटली वी गेट द वैल्यू एज 75,000. So in reverse way we can say that the perimeter of the plot is 750. Now what is the perimeter formula? According to questions, we know the perimeter formula is 2 into length plus breadth is nothing but perimeter, and that we got from this figure as 750 meter.
All right. So 2 into, what is the length here? Length we got here is nothing but 11x, and breadth we got 4x, which is 750. Now 11 plus 4, which is 15. So 2 into 15x is equal to 750. If we calculate is 30x is equal to 750. Okay. Chalo, isko next line mein karte hai. So ultimately we get x is equal to 750. 30 will come as a divide. Okay. 0, 0 cancel, and 3 how many times? 25 times. So ultimately we get the value of x is equal to 25. So the length of the plot is 11x, means 11 unit we can say. So 11 times of 25. Therefore ultimately we get length of the plot, that should be definitely equal to 11x. So we can write 11x, which is nothing but 11 into 25. So 11 into 25, 25 tens are 250 plus 25, that is 275. All right. And aapka breadth ban jayega. Of this plot is equal to 4x. It means that 4 into 25. Now 4 into 25, which is 100. So these are the dimensions of length and breadth. Okay. Now let's check whether our solution is correct or not. For that, what we'll do, we can check the total costing is coming 75,000, and per meter it costs rupees 100. So from there we got the perimeter is 750. Now let's check, like from that we get the perimeter 750 or not. So perimeter, what we got, let's write here test first. Perimeter mein hum logon ne kya dekha, what is the formula? We got 2 into length plus breadth. So we have a length ho gaya aapka 275 aur breadth ho gaya 100. So that should come 750. All right. So 2 into 100 plus 275, that is 375. So which is nothing but 750. So this is our ultimately solutions, and we can say our solution is definitely, it's a correct solution. Now we'll solve question number 7. This question is really very much interesting. You can see Hassan buys two kinds of cloths materials for school uniforms. All right. Shirt material that he costs him rupees 50 per meter, and the trouser material that costs him rupees 90 per meter. For every 2 meters of trouser material, he buys 3 meters of the shirt material. He sells the materials at 12% and 10% profit respectively. His total sale is 36,660. How much trouser material did he buy? जैसे कि आप क्वेश्चन में देख सकते हो, हसन इज ए बॉय जो क्या करता है, ही सेल्स टू काइंड ऑफ यूनिफॉर्म्स. जिस यूनिफॉर्म में एक हो गया आपका शर्ट वाला यूनिफॉर्म और दूसरा है ट्राउज़र. एंड द क्वेश्चन इज इट, ये जो शर्ट द मटेरियल द शर्ट विच कॉस्ट रुपीज़ 50 एंड मटेरियल फॉर ट्राउज़र विच कॉस्ट रुपीज़ 90 पर मीटर. फॉर एवरी 2 मीटर्स ऑफ द ट्राउज़र मटेरियल ही बाइज 3 मीटर्स ऑफ द शर्ट मटेरियल. इट मीन्स दैट फ्रॉम वन थिंग सीइंग द क्वेश्चंस वी कैन से दैट ये ट्राउज़र और शर्ट मटेरियल का जो रेशियो है, दैट इज़ 2:3. मतलब 2 मीटर ट्राउज़र के लिए ही यूज़ 3 मीटर्स शर्ट मटेरियल, एंड ही सेल्स द मटेरियल इज 12% एंड 10% रिस्पेक्टिवली. व्हाट डज इट मीन्स, ये दोनों जो मटेरियल होता है शर्ट और ट्राउज़र, उसको एक को 12% दूसरे को 10% प्रॉफिट में सेल करता है, एंड सेल करने के बाद उसके पास जो टोटल अमाउंट आता है, दैट ही गेट्स 36,660. डेफिनेटली जिस अमाउंट से ख़रीदता है, अगर उसको कुछ प्रॉफिट से सेल करता है, ही गेट्स दिस अमाउंट. और उसी से हम लोगों को ट्राउज़र कितना परचेस करता है, क्योंकि दोनों परचेस करके सेल करता है, ट्राउज़र कितना परचेस करता है, वी नीड टू फाइंड आउट. सिन द क्वेश्चन ओनली वी नीड टू फाइंड आउट ट्राउज़र मटेरियल, लाइक हाउ मच ही बाई, नॉट द शर्ट मटेरियल. ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट. सो एज यू कैन सी इन द क्वेश्चन, ही सेड दैट हर 2 मीटर ट्राउज़र के लिए ही बाइज 3 मीटर ऑफ शर्ट मटेरियल. इट मीन्स दैट इन दिस क्वेश्चन दे हैव नॉट गिवन द रेशियो डायरेक्टली, जो चीज़ आपको पता करना है यहाँ से. सो रेशियो ऑफ ट्राउज़र
एंड शर्ट मटेरियल. व्हाट इज दैट? फॉर 2 मीटर्स ट्राउजर ही बाइज 3 मीटर शर्ट. इट मीन्स दैट 2:3 रेशियो ऑफ ट्राउजर टू शर्ट इज 2:3. सो नाउ व्हाट आई डू, लेट ट्राउजर मटेरियल हसन बाइस इज इक्वल टू 2:3 मीन्स 2x. सो शर्ट मटेरियल कितना होगा? डेफिनेटली इट विल बी 3x. ऑलराइट, सो 2x अमाउंट ऑफ ट्राउजर खरीदता है और 3x अमाउंट ऑफ शर्ट खरीदता है. ऑलराइट, और कितने कॉस्ट में खरीदता है? ₹50 पर मीटर में ट्राउजर खरीदता है, सॉरी शर्ट खरीदता है, और ट्राउजर खरीदता है ₹90 पर मीटर. सो अल्टीमेटली वी कैन से कॉस्ट ऑफ शर्ट मटेरियल, कॉस्ट कैसे निकलेगा? क्वांटिटी के साथ अगर हम लोग अमाउंट मल्टीप्लाई कर देते हैं वी गेट द कॉस्ट. सो शर्ट मटेरियल कितना कॉस्ट में खरीदता है? ₹50. इट मीन्स दैट शर्ट मटेरियल हाउ मच वी गॉट? 3x. सो 3x इंटू ₹50, अल्टीमेटली वी गेट 3 × 50 इज 150x. एंड द कॉस्ट ऑफ ट्राउजर मटेरियल, इसी कॉस्ट में हसन दोनों मटेरियल को परचेस करता है और फाइनली 12% and 10% प्रॉफिट में सेल करता है. सो ट्राउजर मटेरियल इट वॉज 2x एंड इसका पर मीटर का कॉस्ट कितना था? 90. उसको 90 से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे विच इज़ 180x. एज अ ट्राउजर कॉस्ट इज मोर, सो इट्स 180 एंड इट्स 150x. ऑलराइट, अभी हम लोग क्वेश्चन में देखते हैं, वी कैन सी दैट इसी अमाउंट में वो परचेस करता है और वो सेल करता है 12% and 10% प्रॉफिट में सेल करता है. सो वी कैन से दैट सेलिंग प्राइस ऑफ शर्ट मटेरियल परचेस करते हैं कितना? उसका अमाउंट होता है 2x, 50 करके मीटर में, मतलब शर्ट मटेरियल 2x, सॉरी शर्ट मटेरियल 3x और ₹50 पर मीटर से वो 150x शर्ट मटेरियल रहता है. और उसको जो सेल करता है शर्ट मटेरियल कितना सेल प्रॉफिट में? ही सेल्स 12% and 10% रिस्पेक्टिवली. इट मीन्स दैट वो शर्ट को 12% में प्रॉफिट करता है और ट्राउज़र को 10% में प्रॉफिट करता है. इट मीन्स वी कैन से दैट एक्चुअल जो अमाउंट था शर्ट का 150x, उसके साथ इसी दिस इज़ द कॉस्ट प्राइस, उसके साथ प्रॉफिट करता है 12%. सो एज प्रॉफिट यू राइट 12% ऑफ दिस अमाउंट, सो 12% ऑफ 150x. सो अल्टीमेटली वी कैन राइट 150x प्लस 12% ऑफ 150x मीन्स 12/100 एंड ऑफ मीन्स इनटू 150x. वी कैन कैंसिल, 0 0 को हम लोग कैंसिल कर देंगे, 5 से अगर काटते हैं 5 टू टाइम्स एंड हियर इट इज 5 3 टाइम्स एंड दिस इज 2 6 टाइम्स. सो अल्टीमेटली वी गेट 150x प्लस हियर 6 3 are 18 18x. सो टोटल वी गेट 150 प्लस 18 मीन्स 168x. सो दैट इज़ द सेलिंग प्राइस ऑफ शर्ट मटेरियल, दैट इज़ 150x में परचेस करता है, 168x में सेल करता है. अगर x का वैल्यू निकाल देते हैं वी गेट द एग्जैक्ट अमाउंट. नाउ लेट्स फाइंड आउट द सेलिंग प्राइस ऑफ ट्राउजर मटेरियल. सो वी कैन सी व्हाट इज द ट्राउजर मटेरियल कॉस्ट, ही बाइस 180x से परचेस करता है और ट्राउजर मटेरियल में कितना प्रॉफिट करता है? वो प्रॉफिट करता है 10%. सो वी राइट 10% ऑफ 180x, मतलब दिस वाज द कॉस्ट प्राइस, उसको 10% और उसको प्रॉफिट होता है. सो वी राइट प्लस 10%. सो सिमिलरली वी गेट 180x प्लस 10% मीन्स 10/100 ऑफ मीन्स इनटू 180x. 0 0 को कैंसिल करते हैं, 0 0 गेट कैंसिल, अल्टीमेटली वी गेट 180x प्लस 18x. सो 180x प्लस 18x अल्टीमेटली वी गेट 190x, सॉरी 198x. ऑलराइट, सो हम लोग को मिलता है सेलिंग प्राइस ऑफ शर्ट मटेरियल इज 168x एंड सेलिंग प्राइस ऑफ ट्राउजर मटेरियल इज 198x. इट मतलब दोनों को अगर हम लोग ऐड करते हैं, व्हेन वी ऐड बोथ द सेलिंग प्राइस वी गेट द टोटल प्रॉफिट एज व्हाट?
36,600, जैसे कि आप क्वेश्चन में देख सकते हैं, आफ्टर सेलिंग ही टोटल गेट 36,660. इसका मतलब विल एड 168x एंड 198x एंड विल गेट द वैल्यू एज दिस अमाउंट, और उससे हम लोग x का वैल्यू निकालेंगे. इट मीन्स दैट वी कैन राइट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, शर्ट मटेरियल का जो सेलिंग प्राइस होता है 168x और ट्राउज़र मटेरियल का जो सेलिंग प्राइस होता है 198x, दोनों का जो टोटल सेल होता है, वी कैन सी इन द क्वेश्चन दैट इज ₹36,660. ऑल राइट, सो व्हेन वी ऐड बोथ दिस, अल्टीमेटली व्हाट इज द वैल्यू वी गेट आफ्टर एडिंग बोथ दिस थिंग्स, वी गेट, अगर दोनों को ऐड करते हो, यू विल फाइंड द वैल्यू कम्स 366x एंड विच इज़ नथिंग बट 36,660. So ultimately we get the value of x is 36,660 whole divides 366. ठीक है, sorry I did a mistake here, the amount of the total price it was 36,600, sorry it was to be 36,600. We'll write it 36,600. So ultimately we can see that 36,600 divided by 366, definitely dono cancel ho ke, we'll get the value as 100, means after 366 if we put two zeros we get this result. So the value of x we got 100. It means that selling price of ट्राउज़र, जैसे कि क्वेश्चन में सिर्फ ट्राउज़र का सेलिंग प्राइस निकालने के लिए बोला, वी कैन राइट 190x. सो अल्टीमेटली 198x, इट मीन्स दैट 198 के साथ हम लोग व्हाट विल डू, विल मल्टीप्लाई विद 100. 198 इन 100 मीन्स 19,800. बट द क्वेश्चन दे हैव नॉट सेट टू फाइंड आउट द सेलिंग प्राइस, द सेट टू फाइंड आउट लाइक व्हाट इज द अमाउंट ऑफ ट्राउज़र ही बॉट, मीन्स कितना परचेज किया वही हमको निकालना है. सो विल नॉट फाइंड आउट दिस वन, व्हाट विल डू, विल फाइंड आउट द लाइक अमाउंट ऑफ ट्राउजर ही परचेज. सो ही परचेज 2x अमाउंट वी गॉट, दैट इज द लेंथ ऑफ द ट्राउजर मटेरियल, लेंथ ऑफ ट्राउजर मटेरियल, हसन भाई द लेंथ ऑफ द ट्राउजर मटेरियल कितना परचेज किया था, ही परचेज 2x, इट मीन्स दैट 2 × 100, 2 × 100 मीन्स 200 meters, वो टोटल ट्राउज़र का जो मटेरियल ही परचेज टोटल 200 meter. अगर आप शर्ट को देखते हो, इट मीन्स 3x मीन्स 300 meter, बट इन द क्वेश्चन दे सेड ट्राउज़र, सो विल फाइंड आउट दिस इज अवर सोल्यूशन. नाउ इन नेक्स्ट व्हाट विल डू, विल डू द टेस्ट फॉर दिस मैथ्स, द थिंग्स विच यू हैव डन वेदर इट इज करेक्ट और नॉट. सो लेट्स डू द टेस्ट हियर. So in the test part, we can see in the questions they said like what is the amount of shirts and amount of trouser according to the cost he buys, this should come 36,600. All right, so kitna mein becha isne shirt ko becha 168x, it means that 168 × 200, aur trouser ko kitne mein becha, he sells at 198x, it means that plus 198 × 200, both the result should come as 36,600. So when we multiply these two, we get 8 × 2 = 16, 6 × 1, 6 × 2 = 12, 13, 3 × 1, 2 × 1 = 1, 33,600. And if we see it here, we get, so there was a mistake because x is 100, so we'll write it here 100, here we'll write it 100 here. So ultimately we get 168, uske baad 00, and here 198, uske baad 00. So once we add these two, what is the value comes, let's see. If it comes 36,600, it means that our question is, solution is correct. So 8 × 8 = 16, 6 × 1, 6 × 15 = 116, 6 × 1 = 112, plus 1 = 3. So ultimately we see the answer matches and our solution is correct.
This is another interesting question from the chapter 2.4. In this question, they said half of the herd of a deer are grazing grass in the field. Okay, and 3/4 of the remaining are playing nearby. The rest 9 are drinking water. What do you need to find out? You need to find out the number of deer in the herd. इसका मतलब एक झुंड में बहुत सारा डियर रहता है. डियर मीन्स हिरन. सो इन दिस क्वेश्चन द सेट जिनमें से हाफ ऑफ द डियर आर ग्रेजिंग ग्रास, हाफ ऑफ द डियर आर ग्रेजिंग ग्रास इन द फील्ड, और बाकी जो रिमेनिंग 3/4 रहता है दे आर प्लेइंग नियर बाई, और जो 9 नंबर रहते हैं दे आर ड्रिंकिंग वाटर इन द फ्रॉम द पॉन्ड. आपको क्या करना है, हमको टोटल नंबर ऑफ डियर निकलना है फ्रॉम द हर्ड. So let's go for the solution. So total number of deer nikalna hai. So let's assume total number of deer in the herd is equal to x suppose. Ab isko thoda break karke karte hain. Sir, half of the deers are grazing grass. हाफ ऑफ द डियर मीन्स हम लोग इसको इधर पे एक ग्राफ बनाते विल अंडरस्टैंड. हाफ ऑफ डियर मीन्स हाफ ऑफ एक्स. ऑलराइट, व्हाट दे आर डूइंग, दे आर ग्रेजिंग ग्रास. दे आर ग्रेजिंग ग्रास. दिस पार्ट इज जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग. ठीक है, हाफ ऑफ एक्स व्हाट दे आर डूइंग, दे आर ग्रेजिंग ग्रास. रिमेनिंग 3/4 एंड 3/4 ऑफ द रिमेनिंग आर प्लेइंग नियर बाई. 3/4 ऑफ रिमेनिंग मीन्स अगर हाफ ऑफ एक्स ग्रेजिंग ग्रास होता है, 3/4 ऑफ रिमेनिंग मतलब 3/4 ऑफ रिमेनिंग कितना बचता है, 3/4 ऑफ हाफ एक्स प्लस हाफ एक्स मीन्स 1. सो 3/4 ऑफ रिमेनिंग मीन्स 3/4 ऑफ हाफ एक्स. ये हाफ एक्स ही बचता है उसका 3/4. सो व्हाट दे आर डूइंग, दे आर प्लेइंग. दिस डियर्स आर प्लेइंग. एंड व्हाट एल्स रिमेनिंग, दैट्स इट. रेस्ट 9 आर ड्रिंकिंग वाटर. एंड 9 आर व्हाट दे आर डूइंग, दे आर ड्रिंकिंग वाटर फ्रॉम नियर बाई. सो दिस आर द नंबर ऑफ डियर्स. टोटल नंबर ऑफ डियर्स फिर से एक बार देख लेते हैं. हाफ कितना करता है, ग्रेजिंग ग्रास. एंड रिमेनिंग 3/4 ऑफ, रिमेनिंग 3/4 ऑफ हाफ. इट मीन्स 3/4 ऑफ रिमेनिंग कितना होता है, एक से हाफ जाता है, हाफ बाकी रह जाता है. सो 3/4 ऑफ हाफ क्या कर रहा है, प्लेइंग नियर बाई. तो 3/4 को छोड़ के और बाकी जितना है 9, दे आर ड्रिंकिंग वाटर इन द पॉन्ड. वाट वी नीड टू डू, वी नीड टू फाइंड आउट द टोटल नंबर ऑफ डियर्स. सो टोटल ऑफ नंबर ऑफ डियर मीन्स इन तीनों को ऐड करने से हम लोग को टोटल मिल जाता है. अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हाफ ऑफ एक्स प्लस 3/4 ऑफ रिमेनिंग हाफ ऑफ एक्स प्लस 9 एंड टोटल नंबर ऑफ डियर वी गेट एक्स. फ्रॉम दैट ओनली वील फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स. एंड दिस इज द की इक्वेशन वी नीड टू फॉर्म. जब इस इक्वेशन बन जाता है तो द अलजेब्रिक मेथड वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स. Now let's go for solutions. Half of x means x by 2 we can write, plus 3 into 1 means 3, 4 into 2 which is 8, and x will write in the top. So it means that 3x plus 3x by 8 plus 9 which is equal to x. So we can write, we can take LCM between 2 and 8 which is 8. 2 how many times, 4 times, 4 into x, 4x plus 8 how many times, 1 times, 1 into 3x means 3x plus nothing is there down means 1 is there. So 1 into 8 means 8 times. 8 times are 72 which is equal to x. Okay. So what we can write here, 4x plus 3x which is 7x plus 72 divide 8 is equal to x. We'll do the cross multiplication here. 8 into x which is 8x is equal to 7x plus 72. So this is a variable, this is another variable. What we'll do here, this variable will bring in the left side, 8x minus 7x which is equal to 72. So 8x minus 7x which is x is equal to 72, and x means the number of deer. So ultimately we got the solution, total number of deer or number of deer in the herd. Ultimately what we got, x. That is the solution, which is 72. Now we'll go for test. This test is really going to be very much interesting.
So in this question they said ultimately we got the solution 72, whether it is correct or not. Now let's see the question. Half of the heart of a deer, it means that half of total heart we got 72, half of 72, plus remaining 3/4 are playing nearby. It means that 3/4 of remaining means half of x, half of 72, and rest 9 are playing nearby. So agar in sabko add kare, we need to get the result as 72. Let's see whether our result is correct or not. 236 times here, half 36 times, now 4, how many times? 9 times. We get 36 plus 3 9s are 27 plus 9. Ultimately, we get 36 plus 27 plus 9 is 36, which is nothing but 72. So, our answer is correct because it's matching. So, we can say this is solution is correct. This question is again age related. In this question, they said a grandfather is 10 times older than his granddaughter. He is also 54 years older than her. Find their present ages. It means that there is a grandfather and another is granddaughter. And the question they said, grandfather granddaughter se 10 time mein umar mein zyada bada hota hai. Again they said, he is 54 years older also. Means granddaughter ka jo age hota hai, uske saath agar 54 year add kar dete, that ban jata hai grandfather ka age. So from the questions we can see, if we go for solution, the question they said, grandfather is 10 times older than granddaughter. So obviously, we will take granddaughter ka age ko x pakdenge. Let the age of granddaughter kya hota hai? Suppose x. So grandfather ka age kya hoga? What will the age of grandfather? In the question, they said grandfather is 10 times more than x. It means that 10 times of x, which is nothing but 10x. Now, according to question, it is very simply given that grandfather is 54 years older than her. Means grandfather apna granddaughter se 54 years umar mein bada hota hai. So, grandfather ka age banta hai 10x, which is equal to 54 year greater than granddaughter. 54 plus x. मतलब granddaughter के उम्र के साथ अगर 54 years जोड़ते हैं, we get grandfather's age. So 10x, this x will bring the left side because both are variable and right side only constant term. So ultimately we get 9x is equal to 54. So x is 54, 9 will come as a divide, 9, 6 times. So simple maths, we get the value of x is equal to 6. X 6 means granddaughter का जो उम्र होता है, grand daughters ka jo age hoga ultimately, which is 6, and grandfather ka age kya hoga? Grandfather age is equal to 10 times of x means 10 into 6, which is 60 years. Alright, so these are the grandfather and granddaughter's age. So this is the solution. So what we'll do? We'll do the test now. In the test, we see that grandfather is 10 times older than granddaughter. So grandfather ka age banta hai 60, which is 10 times of 6 means the daughter of the age. Again, he said he is 54 years older than daughter. So inka jo umar hota hai grandfather ka 60 years. So 60 ka agar 6 plus 54, 6 is the granddaughter age, usse 54 years bada hota hai. So ultimately it's matching very easily. We can say the solution is correct. Now we'll go for our last match, that is number 10 from this chapter. This match also little similar to last match. In this question, they were the said Aman's age is 3 times his son's age. So pehle hum log son's age ko x pakad lete hai. Let us assume Aman's son's age is x. So Aman's ka age kya hoga? Aman's ka age is 3 times of son's age, means 3 times of x, that is 3x here. Now 10 years ago he was 5 times than his son's age. So 10 years ago Aman ka age kya tha? Aman ka age
10 years ago, Aman's age will be, what is Aman's age? 10 years ago, Aman's age was, current age, minus 10. Abhi ka agar present age is 3x, so 10 years ago, definitely age is 3x minus 10. Or 10 years ago, Aman's ka son's ka age kya hoga? Current age se 10 years subtract hoga, usse 10 years pehle chala jayega. Now, according to question, what does it? 10 years ago, he was 5 times his son's age. So, Aman's ka jo age hai, uska son's ka 5 times age hoga. So, according to question, we can say 3x minus 10 is equal to 5 times of x minus 10. Now, that's an important part why I have given the bracket, because when there is 2 terms, we immediately give the bracket just to get free from the error. So, this is the ultimate equation we need to form. Maine isko bracket mein dal diya because isi equation se hum log solution nikalenge. So 3x minus 10 we write 5x minus 50, because 5 into x is 5x minus 50, 5 into 10 50. So ultimately what we get here, we get 3x or variable 5x ko left mein lati, it become minus 5x, minus 50 constant, and minus 10 becomes plus 10. All right, so 3x minus 5x, which is minus of 2x because bigger sign is minus, is equal to minus 40. Minus minus ko cancel kar do. What we get now? What we get now? We get the value of x is equal to 40. This 2s comes as divide to 20 times. So x means Aman's son age. Therefore, Aman's son's age we already got. What is that? 20 years. अगर अमर का साइंस, अमन का साइंस का सन्स का एज अगर 28 ईयर्स होगा, सॉरी 20 ईयर्स होगा, तो अमन एज विल बिकम, व्हाट इज दैट, 3 टाइम्स ऑफ 20. इट मीन्स दैट 3x मीन्स 3 टाइम्स ऑफ 20, व्हिच इज इक्वल टू 320 इज 60 ईयर्स. सो दिस इज आवर सॉल्यूशन एंड इट इज सॉल्वड. ऑलराइट, सो दिस वे वी कैन फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ दिस मैथ्स आल्सो. नाउ लेट्स गो फॉर द टेस्ट. The test is also very simple like earlier maths. What they said, his age is, Aman's age is 3 times of his son's age. So son's age agar 20 hota hai, so 3 times of 20 is what? 60. Match ho raha hai. And next part they said 10 years ago he was 5 times his son's age. So 10 years se pehle Aman ka age kya tha? 60 minus 10, which is 50. Okay? Or 10 years pehle Aman's ka son's ka age kya tha? 20 minus 10, which is 10. So 50 is 5 times of 10, because 50 we can write 5 times of 10. So ultimately we can say that our solution is absolutely correct. So this is the ultimate solution, all the maths of exercise 2.4. I hope you have seen this full video and you've enjoyed this maths. If any doubts, you can comment on the comment section. I will try to make the solutions more easy in the next video. So thank you for watching. Have a good time.